हेलो गाइस, कैसे हैं सब लोग। अच्छी तरह होंगे और मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। किसी ने कहा है मोहब्बत किसे कहते हैं। किसी ने कहा है मोहब्बत किसे कहते हैं। मैंने कहा मेरे भाई, एक आवाज़ आती है अल्लाहु अकबर और लाखों सर सजदे में झुक जाते हैं। मैंने कहा मेरे भाई, एक आवाज़ आती है अल्लाहु अकबर और लाखों सर सजदे में झुक जाते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर चैनल को फॉलो ज़रूर करना भाई लोग।